चींटियां अपने भोजन को स्टोर करती हैं। कुछ चींटियां तैर भी सकती हैं। कुछ चींटियों की प्रजातियां ऐसी भी हैं जो दूसरी चींटियों को पकड़कर उन्हें अपना दास बना लेती हैं और उनसे अपना काम करवाती हैं। पोलिजर चींटी उनमें से एक है। चींटियों के कान नहीं होते हैं। ये भूमि पर होने वाली कंपन से सुनती हैं। दुनिया में इतनी चींटियां हैं कि हर इंसान के हिस्से में 1 मिलियन चींटियां आ जाएंगी।